नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्मार्ट मेडिकल नॉलेज चैनल में। पिछली वीडियो में हमने वेंटिलेटर शॉर्ट फॉर्म्स को इलैबोरेट किया था, लेकिन सिर्फ फुल फॉर्म जानने तक ही बात खत्म नहीं होती। आईसीयू में वेंटिलेटर को सही तरीके से सेट करना पेशेंट की जान बचाने में सबसे बड़ा रोल निभाता है। ऑटोमेटिकली पेशेंट की लाइफ आपके हाथ में होती है, तो हम सभी मेडिकल या पैरामेडिकल पर्सनल स्टूडेंट्स को वेंटिलेटर सेटिंग की पूरी जानकारी होनी चाहिए। हर एक टर्म की सेटिंग आपको पता हो, और अगर कम या ज़्यादा होती है तो आप उसे कैसे मैनेज करेंगे आपको अच्छे से पता होना चाहिए। तो चलिए, अब वेंटिलेटर की भारी भरकम टर्म्स को देखकर डरने की जरूरत नहीं है। आज इस वीडियो में हम वेंटिलेटर सेटिंग को स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल आसान भाषा में समझेंगे, ताकि हर कोई मेडिकल पर्सनल कॉन्फिडेंशियली वेंटिलेटर चला सके। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि वेंटिलेटर पर कौन कौन सी बेसलाइन सेटिंग्स होती हैं, इनिशियल सेटिंग कैसे करनी है, पेशेंट पैरामीटर्स को कैसे मॉनिटर करेंगे, सब कुछ एग्जाम्पल्स के साथ और डिमॉन्स्ट्रेटिव तरीके से। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी समझ आएगा। वीडियो थोड़ी लंबी है, लेकिन हर चीज की नॉलेज आपको इस वीडियो में मिलेगी। आई एम श्योर कि ये वीडियो देखने के बाद आप कभी भी वेंटिलेटर सेटिंग्स को नहीं भूलेंगे। ये है प्यूरिटन बेनेट 980 वेंटिलेटर, जिसके हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर पार्ट्स के बारे में हम पहले ही बात कर चुके हैं। ये जो नीचे आपको दिख रही है, ये सभी सेट पैरामीटर्स हैं, और ऊपर मॉनिटरिंग या मेजर्ड पैरामीटर्स हैं। तो पहले हम सभी सेट पैरामीटर्स की इनिशियल सेटिंग देख लेते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, पेशेंट SIMV VC प्लस प्रेशर सपोर्ट मोड पर है, यानी सिंक्रोनाइज्ड इंटरमिटेंट मैंडेटरी वेंटिलेशन वॉल्यूम कंट्रोल प्लस प्रेशर सपोर्ट, जिसका वेट है 61 kg। तो SIMV VC PS मोड क्या होता है? SIMV मीन्स वेंटिलेटर कुछ सांसें खुद देगा, दैट इज मैंडेटरी ब्रेथ, और बाकी सांसें पेशेंट खुद ले सकता है, दैट इज स्पॉन्टेनियस ब्रेथ। मान लीजिए वेंटिलेटर ने सेट किया 12 ब्रेथ्स पर मिनट और पेशेंट 5 ब्रेथ ले लेता है, तो टोटल हमारी रेस्पिरेटरी रेट हो गई 10, यानी जो मशीन देगी, और प्लस 5 जो पेशेंट खुद लेता है, दैट इज 15 ब्रेथ्स पर मिनट। VC का मतलब है वॉल्यूम कंट्रोल, की वेंटिलेटर हर मैंडेटरी ब्रेथ में एक फिक्स्ड टाइडल वॉल्यूम देता है। मतलब अगर आपने टाइडल वॉल्यूम 450 सेट किया, तो हर मैंडेटरी ब्रेथ में 450 ml एयर जाएगी, चाहे प्रेशर बढ़े या घटे। PS का मतलब है जब पेशेंट खुद सांस लेता है, तो वेंटिलेटर उस स्पॉन्टेनियस ब्रेथ को प्रेशर सपोर्ट से आसान बना देता है। तो पेशेंट का SIMV VC और PS दोनों का कॉम्बिनेशन इसमें सेट किया गया है, जिसमें मशीन कुछ सांसें वॉल्यूम के साथ देती है, प्लस पेशेंट की ब्रेथ को प्रेशर सपोर्ट देती है। इससे कंट्रोल भी मिलता है और कंफर्ट भी। पहला सेटिंग पैरामीटर्स है F, यानी फ्रीक्वेंसी, जिसे हम रेस्पिरेटरी रेट भी बोलते हैं। इसका मतलब है कि वेंटिलेटर 1 मिनट में पेशेंट को कितनी सांस देता है। आइडियली अडल्ट्स में इनिशियली 12 to 18 ब्रेथ्स पर मिनट हम सेट करते हैं। एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में 25 to 35 ब्रेथ्स पर मिनट हम सेट कर सकते हैं। तो ये है हमारा 14 ब्रेथ्स पर मिनट, यानी वेंटिलेटर 1 मिनट में 14 ब्रेथ्स देता है, ऑलमोस्ट 1 ब्रेथ इन एवरी 4 सेकेंड्स। दूसरा सेट पैरामीटर्स है VT, यानी टाइडल वॉल्यूम, मीन्स अमाउंट ऑफ एयर गिवन इन ईच ब्रेथ। हर सांस में कितनी अमाउंट ऑफ एयर हम पेशेंट को देते हैं। अडल्ट्स में हम 6 to 8 ml पर kg से सेट करते हैं, लेकिन ARDS एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम में 4 to 6 ml पर kg सेट करते हैं। मान लीजिए पेशेंट का वेट है 61 kg, तो टाइडल वॉल्यूम हुआ 6 ml पर kg के अगर सेट करेंगे, तो ये हो जाएगा 61 मल्टीप्लाई बाय 6, 366 ml, यानी टाइडल वॉल्यूम 366 ml। इसका मतलब ये है कि हर सांस में पेशेंट को 366 ml एयर डिलीवर की जा रही है। तो पेशेंट का सेट है 365 ml। तीसरा सेट पैरामीटर्स है Vmax, यानी मैक्सिमम फ्लो, यानी इंस्पिरेशन के समय कितनी स्पीड से एयर पेशेंट के लंग्स में जा रही है। अडल्ट्स में इनिशियली 40 to 60 लीटर पर मिनट सेट करते हैं। अगर मैक्सिमम फ्लो 60 लीटर पर मिनट है, तो एयर क्विकली एंटर कर रही है, लाइक फास्ट प्योरिंग वाटर। अगर मैक्सिमम फ्लो 30 लीटर पर मिनट है, तो एयर स्लोली एंटर कर रही है, लाइक स्लो वाटर फ्लो। तो पेशेंट का सेट है 55 लीटर पर मिनट। फोर्थ पैरामीटर है P सपोर्ट, यानी प्रेशर सपोर्ट, यानी एक्स्ट्रा प्रेशर टू हेल्प पेशेंट्स ओन ब्रेथ। ये पेशेंट की लंबी सांस लेने में हेल्प करता है विदाउट एनी फोर्स। COPD पेशेंट्स में 8 to 12 सेंटीमीटर ऑफ वाटर से हम सेट करते हैं, लेकिन पेशेंट की कंडीशन के अकॉर्डिंग हम इसे चेंज कर सकते हैं। जैसे अगर पेशेंट की ब्रेथ बहुत फास्ट है, लाइक मोर देन 30 ब्रेथ पर मिनट, या लो टाइडल वॉल्यूम जनरेट कर रहा है, या फिर कार्बन डाइऑक्साइड हाई है, CO2 हाई है, तो हम प्रेशर सपोर्ट 12 to 18 सेंटीमीटर ऑफ वाटर सेट कर सकते हैं। और अगर पेशेंट ओवर वेंटिलेटेड है, टाइडल वॉल्यूम हाई है, मोर देन 8 ml पर kg, CO2 लो है,
तो प्रेशर सपोर्ट हम 8 to 10 सेंटीमीटर ऑफ वाटर तक डिक्रीज कर सकते हैं। मान लीजिए एक पेशेंट वेंटिलेटर पर है और वह खुद से सांस लेने की कोशिश कर रहा है लेकिन टायर्ड फील कर रहा है, तो प्रेशर सपोर्ट उसकी हेल्प कर सकता है ताकि वह इजीली सांस ले सके। नॉर्मली अडल्ट्स में 5 to 8 सेंटीमीटर ऑफ वाटर सेट करते हैं। फिफ्थ पैरामीटर है वी सेंस यानी फ्लो ट्रिगर सेंसिटिविटी। देखिए इसके नाम में ही इसका मीनिंग छिपा हुआ है। ट्रिगर मीन्स शुरू करना, सेंसिटिविटी मीन्स कितनी हल्की कोशिश पर शुरू होगा। तो ट्रिगर सेंसिटिविटी का मतलब हुआ पेशेंट को कितनी हल्की या कितनी जोर से कोशिश करनी पड़ेगी ताकि वेंटिलेटर एक सांस शुरू कर सके, यानी मशीन कितनी सेंसिटिव है पेशेंट की ब्रेथ को आइडेंटिफाई करने में। अब समझे, वेंटिलेटर पेशेंट की हल्की से भी सांस लेने की कोशिश को पहचानता है। तो ट्रिगर दो प्रकार के होते हैं, एक होता है फ्लो ट्रिगर जो कि बहुत ही कॉमनली यूज होता है, दूसरा होता है प्रेशर ट्रिगर। तो पहले फ्लो ट्रिगर के बारे में बात कर लेते हैं। नॉर्मली 1 to 3 लीटर पर मिनट इसे सेट करते हैं, बाय डिफॉल्ट 2 लीटर पर मिनट हम इसे सेट करते हैं। अगर पेशेंट थोड़ी सी भी हवा खींचे जैसे कि 1 to 3 लीटर पर मिनट तो वेंटिलेटर चालू हो जाता है। ज्यादा सेंसिटिव होने पर 1 लीटर पर मिनट हल्की कोशिश पर भी मशीन चालू हो जाएगी। कम सेंसिटिव होने पर पेशेंट को बहुत जोर लगाना पड़ता है, ब्रीदिंग वर्क बढ़ जाता है। लेकिन प्रेशर ट्रिगर सेंसिटिविटी में हम इसे नॉर्मली -2 सेंटीमीटर ऑफ वाटर सेट करते हैं। पेशेंट को थोड़ा सा नेगेटिव प्रेशर बनाना पड़ता है जैसे कि -1 to -2 सेंटीमीटर ऑफ वाटर तक, तब वेंटिलेटर ट्रिगर हो जाता है। चलिए एक एग्जाम्पल के जरिए इसे समझ लेते हैं। हमने बुलाया और तुम चले आए। मान लीजिए कोई आपका नाम बुला रहा है, उसने सॉफ्टली बोला बंटी, आपने रिस्पॉन्स किया यस, तो ये था इजी ट्रिगर। लेकिन दूसरी कंडीशन में आपने सॉफ्टली नहीं सुना तो उसने चिल्लाकर बोलना पड़ा बंटी, तो आपने रिस्पॉन्स किया यस, तो ये था हार्ड ट्रिगर। तो अब आप समझे, फ्लो ट्रिगर 2 लीटर पर मिनट से सेट करना चाहिए जो बहुत ही सिंपल और कंफर्टेबल सेटिंग मानी जाती है, और प्रेशर ट्रिगर -1 to -2 सेंटीमीटर ऑफ वाटर होनी चाहिए। अगर आप बहुत लो यानी 0.5 लीटर पर मिनट से सेट करेंगे तो रेस्पिरेटरी एल्कलोसिस हो सकता है क्योंकि एक्स्ट्रा ब्रेथ होगी। अगर आप बहुत हाई यानी कि 5 to 6 लीटर पर मिनट सेट करेंगे तो वेंटिलेटर लेट ट्रिगर करेगा। पेशेंट को सांस लेने में ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, मतलब पेशेंट को वेंटिलेटर को बुलाने के लिए बहुत जोर से चिल्लाना पड़ेगा। तो डिसिंक्रोनी यानी पेशेंट वेंटिलेटर फाइट भी हो सकती है। सिक्स्थ है FiO2 यानी ऑक्सीजन फ्लो, फ्रैक्शन ऑफ इंस्पायर्ड ऑक्सीजन, यानी हम पेशेंट को कितने % ऑक्सीजन डिलीवर कर रहे हैं। एनवायरनमेंट में 21% ऑक्सीजन होती है, तो नॉर्मली अडल्ट्स में 40 to 50% FiO2 से शुरू करते हैं, और सीवियर निमोनिया है या फिर एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम है तो हम 80 to 90% तक सेट करते हैं। सेवंथ है √P यानी प्रेशर ट्रिगर सेंसिटिविटी, जो कि हम नॉर्मली -1 to -2 सेंटीमीटर ऑफ वाटर सेट करते हैं। ये सेटिंग ऑलरेडी हम वी सेंस यानी ट्रिगर सेंसिटिविटी में, फ्लो ट्रिगर और प्रेशर ट्रिगर में डिस्कस कर चुके हैं। लेकिन यहाँ जो √P शो किया गया है उसकी वैल्यू 70% है, वह प्रेशर ट्रिगर सेंसिटिविटी परसेंटेज में है, जिसे कई वेंटिलेटर्स परसेंटेज में शो करते हैं। यह पेशेंट एफर्ट वाली √P वैल्यू नहीं है। वेंटिलेटर 70% लेवल पर पेशेंट की थोड़ी सी भी एफर्ट को डिटेक्ट कर लेता है। कुछ वेंटिलेटर्स जैसे कि हैमिल्टन G5 गैल्डियस टाइप ट्रिगर को दो तरह से दिखाते हैं, ट्रिगर टाइप यानी प्रेशर और फ्लो, और दूसरा है ट्रिगर सेंसिटिविटी यानी परसेंटेज। तो यहाँ 70% सेंसिटिविटी का मतलब है कि पेशेंट का कंफर्ट अच्छा है, सेंसिटिविटी ज़्यादा है तो पेशेंट का एफर्ट कम लगेगा। नॉर्मली स्टेबल पेशेंट्स में स्टैंडर्ड वैल्यू 50 to 60% सेट करते हैं, लेकिन वीक रेस्पिरेटरी मसल्स है तो 60 to 70% सेट करते हैं। सिंबल सेम है √P, जो कंफ्यूजिंग लगता है क्योंकि कोविडियन प्यूरिटन बेनेट 980 वेंटिलेटर में ट्रिगर सेंसिटिविटी को परसेंटेज में √P का नाम दिया गया है, जो कि एक सेट पैरामीटर है यानी ट्रिगर सेंसिटिविटी इन परसेंटेज। वही √P मॉनिटरिंग में सेंटीमीटर ऑफ वाटर में दिखे तो वह पेशेंट एफर्ट होता है। अगला है TPL यानी प्लेटो टाइम और इंस्पायरेटरी होल्ड टाइम, यानी वेंटिलेटर कितनी देर तक हवा को लंग्स के अंदर रोक कर रखता है ताकि प्लेटो प्रेशर मेजर कर सकें। इंस्पिरेशन के बीच 0.2 to 0.3 सेकंड्स के लिए मशीन हवा रोक कर रखती है ताकि लंग्स के अंदर प्रेशर स्टेबल हो जाए और एग्जैक्ट प्लेट्यू मिल सके। यह केवल तभी यूज होता है जब मोड में इंस्पायरेटरी होल्ड मैन्यूअर अलाउड हो। ये किस लिए जरूरी है? ताकि लंग्स का एक्चुअल लंग कंप्लायंस पता चल जाए, उसके लिए ये बेस्ट इंडिकेटर है। दूसरा, ARDS और COPD पेशेंट्स में पेशेंट का एक्चुअल लंग प्रेशर को हम मेजर कर सकें। ड्राइविंग प्रेशर को मेजर करने के लिए, ओवर डिस्टेंशन ऑफ लंग्स को प्रिवेंट करने के लिए, एंड टू रिड्यूस द रिस्क ऑफ बैरोट्रोमा।
तो टीपीएल को 0.0 टू 0.2 सेकंड सेट करें, जो कि इंस्पायरेटरी टाइम का 10 टू 20% होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि टीपीएल वेंटिलेटर की स्क्रीन पर 0.0 शो कर रहा है, तो इसलिए शो कर रहा है क्योंकि SIMV VC प्लस प्रेशर सपोर्ट मोड में प्लेटो टाइम सेट नहीं किया जाता। यह मोड उसे यूज नहीं करता, इसलिए वेंटिलेटर उसे ऑटोमेटिकली 0.0 शो करता है, क्योंकि यह मोड पहले से फिक्स्ड इंस्पायरेटरी पैटर्न में चलता है और प्लेटो होल्ड मैनुअली किया जाता है, सेट पैरामीटर्स में नहीं। जब आप इंस्पायरेटरी होल्ड दबाते हैं या प्लेटो प्रेशर मेजर करते हैं तभी टीपीएल एक्टिव होता है, अदरवाइज वेंटिलेटर से 0.0 सेकंड ही शो करेगा। अगला सेट पैरामीटर्स है रैंप यानी राइज टाइम। वेंटिलेटर में रैंप यानी राइज टाइम वो सेटिंग है जो हमें ये बताती है कि मशीन हवा को कितनी तेजी से या कितनी धीरे धीरे लंग्स तक पहुंचाएगी। नॉर्मल राइज टाइम 0.2 टू 0.4 सेकंड होता है और परसेंट में अगर देखें तो 30 टू 50% होता है। कई वेंटिलेटर्स में परसेंटेज में सेटिंग होती है। मान लीजिए जैसे नल खोलते समय आप पानी को पूरा झटके से खोल देते हैं तो तेज फ्लो होगा और धीरे धीरे खोलते हैं तो स्मूथ फ्लो होगा। ठीक ऐसा ही वेंटिलेटर में होता है। मान लीजिए वेंटिलेटर को 20 सेंटीमीटर ऑफ वाटर प्रेशर देना है तो राइज टाइम कम है, जैसे कि 0.1 सेकेंड, तो क्या होगा, प्रेशर एकदम झटके से 20 तक पहुंच जाएगा, जैसे सीटी बजते ही हवा तेज आ गई। और राइज टाइम ज्यादा है, जैसे कि 0.4 टू 0.6 सेकेंड तक है, तो प्रेशर धीरे धीरे 20 तक जाएगा, जैसे बैलून धीरे धीरे फूल रहा है। रैंप सिर्फ प्रेशर मोड्स में होता है, जैसे कि प्रेशर सपोर्ट, CPAP, SIMV PC, PCCMV या बाईपैप। यहाँ पर ये सिर्फ फ्लो पैटर्न शो करता है, लाइक रैंप और स्क्वायर। पेशेंट को SIMV वॉल्यूम कंट्रोल प्लस प्रेशर सपोर्ट मोड पर रखा गया है, तो इस मोड में मैंडेटरी वॉल्यूम कंट्रोल ब्रेथ्स में रैंप की जरूरत नहीं है, लेकिन प्रेशर सपोर्ट ब्रेथ में राइज टाइम की जरूरत होती है। PB 980 वेंटिलेटर में ये सेटिंग प्रेशर सपोर्ट सेटिंग के अंदर होती है। नेक्स्ट पैरामीटर है E-सेंस यानी एक्सपिरेटरी सेंसिटिविटी। वेंटिलेटर पर E-सेंस वो सेटिंग होती है जो हमें ये बताती है कि कब वेंटिलेटर हवा देना बंद करे और एक्सहेलेशन यानी सांस छोड़ना शुरू होने दे। ये डिसाइड करता है कि इंस्पिरेशन कितनी देर चलेगी। जब पेशेंट को वेंटिलेटर हवा देता है तो मशीन देखती है कि फ्लो कितना बचा हुआ है। जब फ्लो किसी सेट % तक कम हो जाता है तो वेंटिलेटर समझता है कि अब सांस छोड़ने का समय है और इंस्पायरेशन रोक देता है। यह परसेंटेज ही E-सेंस कहलाता है। एक बहुत ही आसान एग्जाम्पल से इसे समझते हैं। मान लीजिए आप बैलून को फिल कर रहे हैं। अगर आप डिसाइड करें कि जब हवा 30% रह जाए तो रुकना है या जब हवा 50% रह जाए तो रुकना है, ये 50% और 30% ही E-सेंस हैं। तो E-सेंस नॉर्मली 25 टू 35% सेट करते हैं। अगर E-सेंस कम है, जैसे 20% होगा तो पेशेंट को लंबी सांस मिलेगी, और E-सेंस ज्यादा है, जैसे 50 टू 60% होगा तो सांस जल्दी खत्म होगी। अगला सेट पैरामीटर्स है पीप यानी पॉजिटिव एंड एक्सपिरेटरी प्रेशर। इट मीन्स प्रेशर लेफ्ट इन द लंग्स एट द एंड ऑफ एक्सहेलेशन, यानी जब पेशेंट सांस छोड़ता है तो पूरी हवा बाहर नहीं निकलती। नॉर्मली जब भी हम सांस छोड़ते हैं तो पूरी हवा बाहर नहीं निकलती। सांस छोड़ने के बाद भी नॉर्मल अडल्ट्स में अप्रोक्सीमेटली 2.2 टू 2.4 लीटर हवा बची रहती है, जो लंग्स को चिपकने से बचाती है, और ये बची हुई हवा अगली सांस लेने में हेल्प करती है। इस बची हुई हवा को हम बोलते हैं FRC यानी फंक्शनल रेजिडुअल कैपेसिटी। लेकिन जब हम पूरी जोर से सांस छोड़ते हैं, पूरी ताकत से, तो उसके बाद लंग्स में जो हवा बची रहती है वो है RV यानी रेजिडुअल वॉल्यूम, जो अप्रोक्सीमेटली 1.2 लीटर तक होती है। तो लंग्स दोनों कंडीशन में पूरी तरह खाली नहीं होते। नॉर्मल अडल्ट्स में 5 सेंटीमीटर ऑफ वाटर से पीप स्टार्ट करते हैं और COPD पेशेंट्स में 5 टू 8 सेंटीमीटर ऑफ वाटर से, और ARDS में 8 टू 12 सेंटीमीटर ऑफ वाटर से, और बाकी पेशेंट की ABG डिजीज कंडीशन के अकॉर्डिंग हमें इंक्रीज और डिक्रीज करना पड़ता है। इन केस ऑफ लेस सर्फेक्टेंट लंग कोलैप्स हो सकते हैं। तो ये थे सभी सेट पैरामीटर्स। प्यूरिटन बेनेट ने वेंटिलेटर को कुछ इस तरह से डिजाइन किया है कि बेसलाइन सेट स्क्रीन पर केवल वो पैरामीटर्स दिखते हैं जो आप सेट करते हैं, जिसके बारे में हम अभी ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं। लेकिन टॉप रो में मेजरिंग या मॉनिटरिंग वैल्यूज हैं जो एक्चुअल में पेशेंट की कंडीशन को शो करते हैं। मॉनिटरिंग स्क्रीन में कुछ अलग पैरामीटर्स हैं जो हम बेसलाइन में सेट नहीं कर सकते, क्योंकि ये मेजर्ड पैरामीटर्स हैं जिन्हें वेंटिलेटर ऑटोमेटिकली कैलकुलेट करता है, जैसे कि पी पीक, पीक प्रेशर, VTE, FTOT एटसेट्रा।
तो ये थी SIMV VCPS मोड पर इनिशियल सेटिंग्स की जानकारी। अगली वीडियोस में हम देखेंगे कि डिफरेंट मोड्स पर सेटिंग कैसे करते हैं और मेजरिंग या मॉनिटरिंग पैरामीटर्स को भी डिटेल में पढ़ेंगे। तो तब तक के लिए वीडियोस को देखते रहिए और सीखते रहिए। इसी तरह की और वीडियोस आपके सामने आती रहेंगी, तो जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू।